सुनो कहानी उर्दू की पुराने जमाने की बात है कि काबुल में दो गरीब आदमी रहा करते थे मुश्किलात के तूफान ने उनकी जिंदगी अजीरन कर रखी थी गुरबत इस कदर ज्यादा थी कि तन बदन पर कपड़ों के नाम पर मैले कुचैले चीथले लटक रहे थे वो दोनों सारा सारा दिन काबुल की गलियों और बाजारों में घूमते रहते कोई न कोई खुदा का बंदा उन्हें खाना खुला देता जिससे कम अज कम उनका पेट भर जाता एक दिन वो यूं ही गलियों में घूम फिर रहे थे कि वो आपस में बात करने लगे एक ने कहा कि इस शहर में हमारे लिए अब कुछ भी नहीं बचा यहां हमारे लिए किस्मत के दरवाजे बंद हो चुके हैं हमें गजनी चले जाना चाहिए वहां सुल्तान महमूद गजनवी की हुकूमत है सुना है वो बहुत नेक और खुदातस इंसान है हमें वहां जाकर हर मुमकिन कोशिश करके सुल्तान महमूद गजनवी से मुलाकात करनी चाहिए और अपनी मदद की दरख्वास्त उसके सामने रखनी चाहिए मुझे यकीन है कि वो हमारी मदद जरूर करेगा इस तरह से शायद हमारे दिन फिर जाए इसके साथी ने कहा तुम्हारा मशवरा बहुत अच्छा है हमें गज़नी के सफर के लिए सुबह सवेरे निकल जाना चाहिए चुनाचे अगले दिन दोनों सफर पर निकल पड़े जंगलों और सहराओं को अबूर करते करते वो एक मैदानी इलाके में पहुंचे रास्ते में उन्हें एक और शख़्स मिल गया था वो भी गरीब मगर बहुत नेक और कोई अल्लाह वाला था इसने इन दोनों से पूछा क्या तुम मुझे बताओगे कि कौन सी ऐसी ख्वाहिश है जिसने तुम्हें सफर करने पर मजबूर कर दिया और तुम किसके महल से अपनी आरजू करने जा रहे काबुल के दोनों आदमियों ने कहा कि भाई हमारी किस्मत का सितारा बुझ चुका है हमने काबुल में अपनी किस्मत का दरवाजा तलाश किया मगर अफसोस हमने सिर्फ वक्त ही बर्बाद किया शायद काबुल हमें अब कुछ नहीं दे सकता इसी वजह से हमने गजनी शहर का रुख किया है हम सुल्तान महमूद गजनवी के पास जा रहे हैं। सुना है उनके महल के दरवाजे जरूरतमंदों के लिए हमेशा खिले रहते हैं और वो किसी को खाली हाथ वापस नहीं भेजते ये बताने के बाद काबुल के दोनों आदमियों ने नेक आदमी से पूछा कि भाई तुम किस मकसद से सफर पर निकले हो नेक शख्स ने जवाब दिया मैं एक अमीर शख्स था मगर अब मेरी अपने मुख में कोई जायदाद और माल और दौलत नहीं है मेरे अच्छे दिन तमाम हो गए और मैं अच्छे दिनों की तलाश में सफर पर निकला हूं मगर मुझे सुल्तान महमूद से कोई उम्मीद नहीं है मुझे तो इससे उम्मीद है जिसके दरवाजे से सुल्तान महमूद जैसे बेहिसाब बादशाह अपने खजाने भरते हैं इसके बाद वो तीनों इकट्ठे सफर पर चल पड़े यहां तक कि वो गजनी शहर पहुंच गए गजनी पहुंचकर उन्हें एक खंडर नजर आया उन्होंने रात इसी खंडर में बिसर करने का इरादा किया वो तीनों इकट्ठे खंडर में बैठे मुख्तलिफ़ मौज़आत पर गुफ्तगु कर रहे थे इत्तफ़ाक़ की बात है कि सुल्तान महमूद ग़ज़नवी अपने दो मकरबूहे के साथ भेस बदलकर चांदनी रात से अंदोज होने के लिए गलियों में टहल रहा था कि चलता चलता इस खंडर के पास पहुंच गया इस खंडर से लोगों के बोलने की आवाज़ आई तो वो खंडर में दाखिल हो गया और देखा कि तीन आदमी बैठे आपस में बातें कर रहे हैं सुल्तान महमूद ग़नवी ने पूछा तुम लोग कौन हो और यहाँ किया कर रहे हो काबुल के दो आदमियों ने कहा हम पर गुरबत और तंगदस्ती ने डेरे जमाए हुए हैं। हालात ऐसे हैं कि खाने को मुश्किल से मिलता है अपनी गुरबत के घोड़े पर सवार होकर इस दुनिया के निशेब व फराज में घूम रहे हैं। सुल्तान ने पूछा तुम्हारी क्या ख्वाहिश है उन दोनों ने जवाब दिया तुम हमारी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकते इसलिए बताने का भी कोई फायदा नहीं सुल्तान ने जवाब दिया मुलाय चूंकि इस दुनिया के तमाम लोग एक दूसरे के पाबंद हैं और एक दूसरे पर इहसार करते हैं इसलिए आप लोगों को मुझे अपनी ख्वाहिशात बता देनी चाहिए मुलायम शायद मैं आपकी मदद कर सकूं। एक ने जवाब दिया मैं एक ऐसा शख्स था जिसके पास बेशुमार दौलत और जायदाद थी मगर धोखेबाजी की वजह से मेरी सारी दौलत जाती रही अगर कहीं से मुझे दस हजार दीनार मिल जाए तो मैं उनसे कारोबार करूंगा और दोबारा अमीर बन जाऊंगा काबुल का दूसरा आदमी बोला मैं एक बदकिस्मत इंसान था मगर किस्मत ने मुझे अमीर बना दिया मेरी एक बहुत खूबसूरत बीवी थी जिससे मैं बहुत प्यार करता था इसकी बरकत की वजह से मुझ पर दौलत की जैसे बारिश होने लगी मेरा एक आलीशान महल था जिसमें खादमाएं थीं जो मेरी और मेरी बीवी की खिदमत करती थीं मगर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी बीवी की तबीयत अचानक से खराब हो गई और इसी दिन वो दम तोड़ गई इसके बाद किस्मत ने ऐसा पलटा खाया कि मैं इस हाल को पहुंच गया कि अब खाने के भी पैसे नहीं हैं। मैं सुल्तान महमूद गजनवी के शहर में इस उम्मीद से आया हूं कि शायद सुल्तान मुझे अपने महल की कोई खूबसूरत कनीज दे दें जिससे मैं शादी कर लूं हो सकता है मेरी किस्मत दोबारा जाग जाए फिर मैं खुशी खुशी अपने वतन वापस लूट जाऊंगा अब सबकी नजरें इस तीसरे नेक आदमी की तरफ थीं जो अभी भी खामोश बैठा हुआ था सुल्तान ने गर्दन घुमाकर उसकी तरफ देखा और पूछा क्या तुम्हें किसी चीज़ की ख्वाहिश नहीं इस शख्स ने जवाब दिया मैं अपनी ख्वाहिश सिर्फ अपने रब से बयान करता हूं जिसके हाथ में तमाम ख़जाने हैं जिसने बादशाहों को बादशाही दी अगर वो चाहेगा तो वही मुझे सुना देगा अगर इसने चाहा तो वही मुझे बीवी भी देगा मेरी तमाम ख्वाहिशात मेरे रब की खुशनुदी से जड़ी हुई है सुल्तान ने इसनेक शख्स से कहा कि फिर भी तुम बताओ कि तुम्हारी ख्वाहिश किया है नेक आदमी ने कहा सुल्तान ने तुम पर अपना फजल किया हुआ है और तुम इस फजल से अपनी ख्वाहिशात की तकमील करने के काबिल हो तो मेरे लिए दुआ करो कि खुदा मुझ पर भी अपना फजल कर दे और मेरा हर अमल इसकी मर्जी के ताबे हो जाए सुल्तान इसकी बातें सुनकर थोड़ा हैरान हुआ मगर फिर कुछ कहे बगैर वहां से चला गया अगले दिन सुल्तान महमूद गजनवी अपने तख्त पर बिराजमान था कि इसने अपने मुसाहिब को हुक्म दिया कि कल रात वाले तीनों मुसाफिरों को दरबार में हाजिर किया जाए चुनाचे इन तीनों को सुल्तान के दरबार में पेश किया गया जब वो सुल्तान के दरबार में हाजिर हुए तो ये देखकर हैरान रह गए कि तख्त पर बैठा ये शख्स वही है जिससे कल उनकी मुलाकात हुई थी वो दिल ही दिल में खौफजदा थे कि शायद सुल्तान उन पर बरहम होगा सुल्तान ने तीनों को करीब आने का हुक्म दिया सुल्तान बोला अब बताओ कि तुम लोगों की क्या ख्वाहिशात है काबुल के दो बाशिंदों ने अपनी अपनी वही ख्वाहिशात जाहिर कर दें जो उन्होंने कल सुल्तान को बताई थी फिर सुल्तान ने इस नेक शख्स से पूछा कि बताओ तुम्हारी क्या ख्वाहिश है वो बोला कि ए सुल्तान महमूद गजनवी अगर मैं तुमसे तुम्हारी बादशाही मांगो तो क्या तुम मुझे दोगे सुल्तान बोला हरगिज़ नहीं ये कैसी ख्वाहिश है कोई ऐसी ख्वाहिश बताओ जो मैं पूरी कर सको तुम सुना मांगोगे तो मैं सुना दूंगा अगर तुम घर मांगोगे तो मैं घर दूंगा अजनबी बोला तुम मेरी ख्वाहिश पूरी करने के काबिल नहीं हो मुझे खामखा यहां बिठाकर मेरा वक्त ज़ाय किया मैं तो इससे मांगता हूं जो बादशाहों को बादशाही देने वाला है अगर मेरे रब ने देने का इरादा कर लिया है तो कोई इसे रोक नहीं सकता और अगर मेरे रब ने लेने का इरादा कर लिया है तो कोई उसकी मर्जी के बगैर दे नहीं सकता सुल्तान चाहता था कि ये अजनबी शख्स किसी न किसी चीज की ख्वाहिश करे मगर सुल्तान के लाख कहने के बावजूद इस अजनबी शख्स ने सुल्तान के आगे हाथ न फैलाए आखिर थक हार कर सुल्तान ने हुक्म दिया जिस शख्स ने औरत की ख्वाहिश की है इसे महल में मौजूद खूबसूरत कनीजों में से एक कनीज़ दे दी जाए और जिसने पैसों की ख्वाहिश की है इसे सोने के सिक्कों से भरे दो थैले दिए जाएं। सुल्तान के हुक्म की फौरी तामील की गई इसके बाद सुल्तान ने कहा अब तुम लोग अपने अपने वतन वापस लूट जाओ सुल्तान के हुक्म पर वो तीनों सफर पर निकल पड़े अभी चलते चलते वो रास्ते में ही थे कि जिस शख्स ने सोने के दो थैले उठाए हुए थे वो थैलों के वजन की वजह से थक गया और अब इसकी हालत ये थी कि इससे चला भी नहीं जा रहा था इसने अपने साथ चलते हुए नेक आदमी से कहा कि भाई मैं सोने के थैले उठाए हुए थक गया हूं क्या तुम थोड़ी देर के लिए मेरे ये सोने के थैले उठा लोगे इसमें एक शख्स ने जवाब दिया क्यों नहीं ये कहकर इसने सोने के थैले उठा लिए दूसरी तरफ़ सुल्तान ने अपने दरबारियों से कहा कि इस अजनबी शख्स ने मुझसे कुछ ना मांगकर मेरी तोहिन की है इसने मुझे ऐसे ठुकरा दिया जैसे मैं कोई गरीब भिकारी हूं जो खुद दूसरों के आगे हाथ फैलाने का मोहताज होता है हालांकि मैंने इसे बार बार कहा कि अपनी ख़्वाहिश ज़ाहिर करो सुल्तान के दरबारियों में से ही एक दरबारी जो सुल्तान की बहुत खुशामद करता था वो झट से बोला सुल्तान मुअज्जम अगर आपके पास बादशाहत और दौलत है तो वो इसी वजह से है कि अल्लाह ने इसे अता किया है कि आप मखलूक में इसे बांटें अगर कोई आपके सामने अपनी ख्वाहिश रखने से इनकार करता है तो वो आपकी तोहिन है और इस तोहिन की कम अज़ कम सज़ा मौत होनी चाहिए सुल्तान अपने वज़ीर की बात सुनकर जज्बाती हो गया और फ़ौरन जल्लाद को बुलवाया और उन तीनों के पीछे जाने का हुक्म दिया और कहा तीनों आदमियों में से जिसके पास लालकी और सोना है इसे छोड़ दे और जो खाली हाथ है इसका सर काट कर मेरे पास लाओ जल्लाद रवाना हो गया जब वो उनके पास पहुंचा तो इसने देखा कि तीन शख्स जा रहे हैं एक के साथ लालकी है एक ने सोना उठाया हुआ है और एक खाली हाथ जा रहा है इत्तेफाक से इस वक्त सोने के थैले इसने एक शख्स ने उठाए हुए थे और जो हकीकत में सोने का मालिक था उसके पास कुछ नहीं था और वो खाली हाथ था जलाद इसके पास आया और तलवार के एक ही वार से इसकी गर्दन काट डाली और अपने साथ ले गया काबुल के शख्स ने जब अपने साथी की हालत देखी तो थर थर कांपने लगा दूसरी तरफ अजनबी शख्स को भी मामला समझ न आया कि यह हुआ क्या है और उसकी गर्दन क्यों काटी गई है जब जल्लाद इस शख्स का सर सुल्तान के पास लेकर आया तो सुल्तान महमूद गजनवी ने बगौर देखा और गुस्से से बोला कि बेवकूफ़ तुम इस बेगुना शख्स का सर काट कर ले आए हो जिसने बादब होकर मुझसे ख्वाहिश का इजहार किया था दूर हो जाओ मेरी नजरों से इससे पहले कि मैं तुम्हारा सर भी कलम करवा दूं सुल्तान समझ गया कि सुना लेने वाला शख़्स थक गया होगा और उसने अपना सुना इस अजनबी शख़्स को थोड़ी देर के लिए दे दिया होगा सुल्तान ने दूसरे जल्लाद को बुलवाया और बोला अब तुम जाओ और जिसके पास सुना है इसका सर काट कर लेकर आओ जल्लाद वहां से रवाना हुआ इस बार खुदा का करना ऐसा हुआ कि काबुल का जो आदमी मारा गया था उसके साथी के दिल में लालच पैदा हो गया वो चलते चलते बोला भाई देखो मेरा दोस्त तो बेचारा मारा गया मगर उसके सोने का असल मालिक मैं हूं क्योंकि हम दोनों काबुल में इकट्ठे थे तुम ये सोना मुझे दे दो नेक आदमी को तो कोई लालच थी नहीं इसने फौरन दोनों थैलियों को काबुल के शख्स के हवाले कर दिया अब मंजर ये था कि अजनबी शख्स दोबारा खाली हाथ था और सोना इस काबुल के बाशिंदे के पास था जो अपने साथ इस कनीस को भी लिए चल रहा था इतने में जल्लाद वहां पहुंच गया इसने देखा कि एक शख्स ख़ाली हाथ है और दूसरे के पास सूना है इसने काबुल के दूसरे बाशिंदे को भी मौत के घाट उतार दिया और उसका सर लेकर सुल्तान की खिदमत में हाजिर हो गया जब सुल्तान ने मरने वाले का सर देखा तो गुस्से से चिल्ला उठा कि ये आदमी भी ग़लती से मारा गया सुल्तान ने कुछ देर के लिए ग़ौर किया और जब वो पुरसकून हुआ तो इसे समझ आ गई कि खुदा का फ़ज़ल इस अजनबी आदमी के लिए हिफ़ाज़त की एक दीवार है जिसने इसे किसी किस्म का नुक़सान पहुँचने से रोका हुआ है वरना एक ही वक्त में ऐसा इत्तेफाक होना समझ से बालातर है इस बार सुल्तान ने अपने मुसाहिब को भेजा और कहा कि बाइज्जत तरीके से इस आदमी को कनीज और साविने समेत मेरे पास ले आओ मुसाहिब फौरन रवाना हो गया जैसे ही वो शख्स दरबार में हाजिर हुआ तो सुल्तान अपने तख्त से उठा और मुस्कुराते हुए इसने अजनबी शख्स से पूछा कि बताओ तुम्हारे उन दो साथियों के साथ किया हुआ इसने एक आदमी ने जवाब दिया सुल्तान का इकबाल बुलंद हो जिसने सावना मांगने वाले को सावना दिया और कनीज़ मांगने वाले को कनीज़ दी मगर बदले में उनकी जान ही ले ली अजनबी शख्स की ये बात सुनकर सुल्तान काम कर रह गया और खुदा से गुणगड़ा कर मुआफ़ी मांगने लगा सुल्तान ने नम आंखों से पूछा कि नेक इंसान मुझे बताओ इस वक्त मैं ऐसा किया काम कर सकता हूं जो मुझे खुदा के गज़ब से बचा सकता है इसने एक आदमी ने जवाब दिया तुम्हें सबसे पहले सच्चे दिल से अल्लाह से मुआफ़ी तलब करनी है दूसरा काम तुम्हें यह करना चाहिए कि कुछ रकम तुम काबुल में उन दो बेगुना मारे जाने वालों के घर वालों को भेजो ताकि कम अजकम वो अपनी जिंदगी आसानी से गुजार सके सुल्तान ने ऐसा ही किया फिर सुल्तान ने कहा मैं आपसे इल्तिजा करता हूं कि आप मुझे अपनी सिर्फ एक ख्वाहिश बताएं मुझे इसे पूरा करके खुशी मिलेगी इसने एक आदमी ने देखा कि अब सुल्तान पशमान हो चुका है इसलिए इसने कहा कि मैं कपड़े बांधने का कारोबार करता था और मेरा काम इस कदर वसी था कि मुझे दौलत की कोई कमी नहीं थी अगर मुझे अब एक छोटी सी दुकान खोल दें तो मैं खुदा के फजल से अपना कारोबार चला लूंगा और फिर आपके पैसे लूटा दूंगा सुल्तान ने फौरन हुक्म दे दिया इसके बाद सुल्तान ने कहा कि ये नेक इंसान मेरी अब से तीन गुजारिशात हैं इसने एक आदमी ने कहा जी बोले सुल्तान बोला पहली ये कि जो कुछ मैंने आपके साथ किया आप मुझे इस पर मुआफ कर दें दूसरी गुजारिश यह है कि आप मेरे लिए दुआ करें कि जो लोग बेगुना मर गए खुदा मुझे उनकी तरह से मुआफ़ कर दे तीसरी गुजारिश यह है कि हर जुमा के रोज आप मेरे पास आया करें ताकि मैं आपकी सोहबत से कुछ सीख सकूं। इसने एक आदमी ने तीनों गुजारिशात मान ली इसके बाद एक आदमी ने सख्त मेहनत की और कुछ ही अरसे में इसका कारोबार खूब चमक उठा दौलत की रेल पेल हो गई वो अपनी दौलत गरीबों में तकसीम करता जिससे इसे दिल्ली तस्कीम मलती इतनी दौलत के बावजूद भी नेक आदमी के दिल में कभी ना आई और ना ही वो खुदा की याद से कभी गाफिल हुआ दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया